السلام علیکم ناظرین اینڈ ویلکم ٹو دا شو ہے کوئی جواب. میں ہوں آپ کے ساتھ نادیہ مرزا. ناظرین ہمیں آج جو پروگرام کرنا ہے وہ ہم نے ٹوٹلی جو ہم نے آج کا پروگرام ترتیب دیا تھا وہ عوامی مسائل کے اوپر دیا تھا, اور عوامی مسائل کی جو جس کو ہم جڑ کہتے ہیں یا بون آف کانٹینٹ کے نام سے یا اگر ہمارے ذہنوں میں آتا ہے تو ڈیفینیٹلی بڑھتی ہوئی مہنگائی, جس سے آج تمام جو طبقات ہیں چاہے وہ مڈل کلاس ہو, لوور مڈل کلاس ہو, ہائر کلاس ہو, اپر کلاس ہو, تمام کے تمام اس سے افیکٹ ہو رہے ہیں. اگر کوئی افیکٹ نہیں ہو رہا تو وہ ہے حکومت وقت, ان سے ہمیں جواب طلبی کرنی ہے. لیکن ساتھ ہی ابھی کچھ دیر قبل, کچھ ہی منٹس قبل یہ خبر ہمارے سامنے آئی کہ جی جوائنٹ پارلیمانی سیشن ہو رہا ہے جس میں جو حضرات تمام حکومت میں شامل ہیں وہ ڈیفینیٹلی اس اجلاس میں شامل ہیں. اور اس اجلاس کا جو مقصد تھا, یقیناً کچھ دنوں سے آپ لوگ بھی اخباروں میں بھی پڑھ رہے ہوں گے, ٹیلی ویژن چینل جو کہ نیوز چینلز ہیں اس میں بھی سن رہے ہیں کہ جو ہماری فورن پالیسی ہے وہ نئے سرے سے ترتیب دی جا رہی ہے, خاص کر جو معاملات پاکستان اور امریکہ کے درمیان ہیں. پچھلے سالہ چیک پوسٹ پر پچھلے سال جو واقعہ پیش آیا نیٹو فورسز کی جانب سے کاروائی, جس کے نتیجے میں ہمارے 26 جوان شہید ہوئے, اور اس کے بعد نیٹو سپلائی رک گئی. تب سے اب تک کچھ نہ کچھ اس پہ مذاکرات ہوتے رہے, کچھ نہ کچھ بات چیت ہوتی رہی. پاکستان کافی ریلکٹنٹ تھا اس نیٹو سپلائی کو دوبارہ شروع کرنے میں, لیکن بہرحال ایک دفعہ پھر جو ڈیفینس کمیٹی ہے اس کے اجلاس در اجلاس ہوئے, نون لیگ کی شمولیت ہوئی یعنی اپوزیشن کی. فائنلی مولانا فضل الرحمان جو اس اجلاس میں شرکت نہیں کر رہے تھے ان کو بھی منا لیا گیا, اور فائنلی آج ہمارے پاس یہ خبر آئی کہ اتفاق رائے سے وہ تمام سفارشات کو منظور کر لیا ہے. مختصر سا آپ کو اپڈیٹ کرنے کے لیے ہمارے نمائندے ہیں اعجاز احمد, ان سے ہم اس پہ بات کریں گے, اور اس کے بعد ہمیں اصل میں جو بات کرنی ہے وہ ہمیں عوام کے اس ایشو کی بات کرنی ہے کہ جو ایک عام آدمی کے لیے, ایک میرے اور آپ کے جیسے آدمی کے لیے وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ اس کے لیے آٹا کتنے روپے کلو ہے, اس کی جو روزمرہ کی ضروریات زندگی ہے اس میں کس حد تک مہنگائی ہو گئی ہے اور اس کی تنخواہیں نہیں بڑھ رہی ہیں. موازنہ بھی پیش کریں گے. جو پینل پہ گیسٹ ہیں ان کا میں آپ سے تعارف کرا دیتی ہوں. ہمیں جوائن کیا عتیق میر صاحب نے جو کہ آل تاجر اتحاد کے چیئرمین ہیں, اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم عتیق میر صاحب, بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. اسی کے ساتھ چیئرمین ایگری فورم ہے, ایگریکلچرسٹ ہیں, ابراہیم مغل صاحب لاہور اسٹوڈیوز ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم ابراہیم مغل صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. نظیر سے پہلے کہ ہم اپنے جو مین جو ہمارا سبجیکٹ ہے اس پر آئیں, تھوڑی سی جو پارلیمنٹ سیشن آج ہوا ہے, جوائنٹ پارلیمنٹ سیشن جو ہوا ہے جس میں سفارشات منظور کی گئی ہیں, اس کا احوال آپ تک ضرور پہنچائیں گے. اعجاز احمد ہمارے کورسپونڈنٹ ہمارے ساتھ ہیں. اعجاز مجھے بتائے گا جو سفارشات زیر غور تھیں وہ تمام سفارشات اتفاق رائے سے منظور ہو گئی ہیں, اہم اہم چیدہ چیدہ نکات اگر آپ ہمیں آگاہ کر دیں. جی نادیہ, جو گزشتہ مہینے میں جو سفارشات پیش ہوئی تھی ان کی تعداد تقریباً 40 تھی, لیکن جو سفارشات پیش کی گئی ہیں ان میں بہت سی سفارشات جو پچھلے مسودے میں شامل تھیں انہیں حذف کر دیا گیا ہے. مثلاً نیٹو سپلائی کے حوالے سے جو سفارش وہاں موجود تھی اسے حذف کر دیا گیا ہے, جبکہ اسی طرح سے جو باقی دیگر سفارشات تھی یہ کہا گیا تھا کہ پاکستان میں جتنے بھی غیر ملکی سیکیورٹی آپریٹرس ہیں ان کو پاکستان میں ان کو لیگلائز کرنا ہوگا اپنا اسٹے, اور اب ان کو اجازت لے ہوگی دینی ہوگی پاکستانی کام کے حوالے سے. لیکن آج جو سفارشات پیش کی گئی ہیں جی اعجاز آپ کی آواز کچھ ڈسکنیکشن ہے, آئی تھنک کہ آپ کی آواز ہمیں کلیئر موصول نہیں ہو رہی ہے. ٹھیک ہے ناظرین, ہم کوشش کریں گے کہ دوبارہ سے رابطہ بحال ہو جائے تو یقیناً آپ کو اپڈیٹ کر دیں گے. مختصراً یہ کہ ڈرون حملوں کی اجازت نہیں جائے گی, نہیں دی جائے گی, تو سوال پھر یہ کہ ڈرون حملوں کی اجازت لیتا کون ہے. ہاں یہ اہم بات ہے کہ جو پاکستان کے فضائی اڈے جو ہم نے غیر ملکیوں کو دیے گئے تھے اب اس کی اجازت نہیں ہوگی. نیٹو سپلائی کو بھی مشروط کر دیا گیا ہے امریکہ کی معافی سے کہ نیٹو سپلائی بھی کھول دی جائے گی. ہم اپنے پروگرام میں بات کریں گے اس مہنگائی پہ حالیہ اضافے سے, اور پہلے میں ذرا عتیق میر صاحب سے پوچھ لوں. عتیق میر صاحب مجھے یہ بتائیں, مہنگائی پہ تو میں بات کروں گی اور جو اصل عوامی ایشوز ہیں جس میں لوڈ شیڈنگ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, ظاہر ہے پاور جنریشن ہمارا ایک مسئلہ ہے, کیپیسٹی ہمارا ایک مسئلہ ہے, پھر ابھی جو ہم نے انرجی کانفرنس ہوئی اس پہ ہم نے دیکھا کہ مارکیٹس 8 بجے بند ہو جائیں گی. کیا آپ لوگ اس بات پہ راضی ہیں کہ مارکیٹس 8 بجے بند کر دیں گے؟ دیکھیے 8 بجے بند مارکیٹیں بند کروانا انرجی ایشو تو ہے ہی نہیں. اگر اس سے انرجی پہ کوئی فرق پڑتا, لوڈ شیڈنگ کم ہو سکتی یا کوئی پروڈکشن بڑھ سکتی یا اس سے انرجی بچ سکتی, کیونکہ یہ کوئی پانی کا ٹینک تو نہیں ہے جس میں آج آپ جمع کر دیں ذخیرہ اور کل اس کو استعمال کر لیں.
बिजली तो जिस लम्हे आप सप्लाई कर रहे हैं उस लम्हे अगर आप उसके इस्तेमाल में कमी करते हैं, जिस तरह ये इन्होंने पिछले 3-4 सालों से एनर्जी सेवर्स और दीगर जो अप्लाइंसिस के बारे में ये शोर बेदार करने की कोशिश की कि आप ज़्यादा भारी इस्तेमाल बिजली का कम कर दें, तो वो तो चलें एक बात समझ में आती है, लेकिन मार्केटों का बंद करना, 2 छुट्टियां करना सरकारी इदारों में, इससे माजी में कभी भी फ़र्क पड़ा नहीं है और ना ही आइंदा पड़ेगा। हम ये समझते हैं कि 700 मेगावाट्स की तो बात की गई है ना कि पिछली दफ़ा इससे बचा लिए, गुमराहकुन फिगर है, गुमराहकुन बात है। इससे देखें जो बिजली से मुतालिक जो भी नोहाव रखते हैं, जो टेक्नीशियंस हैं, वो तो नफ़ी करते हैं। तो वज़ीर आज़म को जिन लोगों ने ये बात बताई है उन्होंने अपने सर से एक बोझ उतारा है। तो मतलब आप इस बात को नहीं मानते, इसको तस्लीम नहीं करते और आप लोग कारोबार 8 बजे बंद नहीं करेंगे? देखें 8 बजे बंद करने का जो मामला है, इस वक्त कल्चर प्रॉब्लम है। करेंगे नहीं, नहीं करेंगे, करेंगे नहीं, हो नहीं सकता कराची में, तो देखें ऐसा सोचना भी मुमकिन नहीं है। इब्राहिम मुगल साहब मुझे बताइएगा कि क्योंकि आपका वास्ता डेफिनेटली एक आम आदमी से पड़ता है, एक आम आदमी जिस तरह से जो महंगाई के अदाद शुमार हमारे सामने आते हैं, हर रोज़ एक मिनी बजट हमारे सामने आ जाता है। पहले एक ज़माना होता था कि साल में एक दफ़ा एक बजट आना होता था और कि पूरा के पूरा मुल्क और जो लोग इससे मुतासर होते थे, मुतासर नहीं होते थे, आम आवाम अपने टेलीविजन सेट्स के सामने बैठी होती थी। अब तो हर आने वाले दिन एक मिनी बजट, कितना आम आदमी मुतासर हो रहा है इस महंगाई से? नादिया बेटा बड़ा अच्छा टॉपिक है। आटा 13 से 30 रुपए गया, 125% बढ़ा। खाने का तेल 90 से 190 रुपए गया, 150% बढ़ा। चावल 40 से 80 रुपए गए, 100% बढ़े। डीजल 57 से 107 पर गया, 100% से भी ज़्यादा। पेट्रोल 56 से 105 पर, 100% से भी ज़्यादा। दूध 28 से 70 रुपए पर, 150% बढ़ा। सीमेंट 210 से 425 पर, 100% से ज़्यादा। ईंट 3000 से 6000 फी हज़ार, 100% से ज़्यादा। सरिया 38 से 75, 100% बढ़ा। कपड़ा औसतन 36 से 80 रुपीज़, 140% बढ़ा। अब हुकूमत का ये जो मौजूदा है इनका नारा है रोटी कपड़ा और मकान, कैसा चुन चुन के मरहूम भुट्टो की कब्र में पड़ी हुई लाश को ये फायदा पहुंचा रहे हैं। उन्होंने कहा ना रोटी, तो जो 13 रुपए आटा था इनके दौर में 30 से 37 रुपए तक चला गया, शाबाश रोटी सस्ती कर दी। रोटी के बाद कपड़ा, 4 साल पहले जो औसतन कपड़ा 36 रुपए का मीटर था, आज वो 83 रुपीज का है। ये तो ये जो डेटा है, जो स्टैटिस्टिक्स हैं जो आप हमसे शेयर कर रहे हैं, ये डेफिनेटली हमारे सामने है। हमारे पास भी ये डेटा है, भी हम कुछ ही देर में अपने आवाम को भी, अपने व्यूअर्स को भी अपने आगाह करेंगे। लेकिन मुझे ये बताएं कि एक आम आदमी का जब आपसे इंटरेक्शन होता है, जब आप एक आम आदमी से मिलते हैं, तो वो क्या शिकवा करता दिखाई देता है? वो ये शिकवा करता है कि मुल्क में 800 अरब रुपए की बिजली साल की फरोख्त होती है, 160 अरब उन लोगों से लेने हैं जिन्होंने अपने घर में 10-10 AC लगाए हुए हैं, वो 160 अरब भी नहीं दे रहे और उनका कनेक्शन भी नहीं काटा जा रहा। इस वक्त सिंध में 33% बिजली चोरी हो रही है, खैबर पख्तूनख्वा में 43% चोरी हो रही है, बलूचिस्तान में 49% चोरी हो रही है, पंजाब में 23% चोरी हो रही है। बेटा अगर 160 अरब रुपए जिन लोगों ने बदमाशी के तहत बिजली इस्तेमाल के नहीं दे रहे, अगर वो वापस ले लिए जाएं और ये 150 अरब रुपए की बिजली जो चोरी होती है, गोया ये 310 अरब रुपए बनते हैं, अगर ये पैसे वापस आ जाएं तो 1 सेकंड की भी लोड शेडिंग मुल्क के ठीक है, 1 सेकंड इब्राहिम मुगल साहब नहीं होगी। ठीक है इब्राहिम मुगल साहब, मैं वापस आऊंगी आपकी जानेब और रतीफ मीर साहब हमारे साथ हैं, उनसे भी मैं सवाल करूंगी क्योंकि डाक बिजनेस कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करते हैं, एक आम आदमी से जनरल पब्लिक से इनका भी इंटरेक्शन रहता है। लेकिन उसके साथ साथ ज़रूरी है कि हम एक आम आदमी की राय भी लें। हमारी कोशिश ये होगी कि अगर हमारे देखने वाले हमें टेलीफोन कॉल करें और बताएं कि उनकी ज़िंदगी में पिछले 4 सालों में किस हद तक इस महंगाई की वजह से तब्दीली आई है, या कोई तब्दीली आई भी है या तब्दीली नहीं आई है, किस हद तक मुतासर किया है इस 4 सालों में होने वाली महंगाई ने, और जो हमारे पास स्टैटिस्टिक्स हैं, एक कंपैरिजन है, वो भी आपकी खिदमत में पेश करेंगे। मुख्तसर सा ब्रेक, वापस आते हैं, हमारे साथ रहिए है।
जी नसीफ, वेलकम बैक टू द शो। है कोई जवाब? और जब भी हम बात करते हैं, कहीं भी गैदरिंग होती है, दो लोग जमा होते हैं, तो एक जुमला जो हमेशा से कानों में ज़रूर पड़ता है वो ये होता है कि महंगाई बहुत हो गई है, महंगाई हद से तजावुज़ कर गई है। हम ये बातें करते हैं, हम ये बातें सुनते हैं, लेकिन ये महंगाई कितनी बड़ी है? अगर हम एक कंपेरिज़न करें इन चार सालों का और पिछली हुकूमत का, यानी 2008, बगैर किसी डिटेल में जाए हुए कि किस किस वक्त कितना कितना इजाफा हुआ, सिंपल सी बात करते हैं कि 2008 में जब ये हुकूमत आई, इसका दौर इकतदार शुरू हुआ, और 2012 जब ही दौर इकतदार में मुख्तसर सा और तेज़ी से एक हम नज़र इस पर डालेंगे। पेट्रोल प्राइसेस जो ज़िंदगी के हर शोबा ज़िंदगी पे मुतासर उसको करता है, हाई स्पीड डीजल 2008 में 44.13% था, जो कि 2012 में 108.16 रुपये पर आ गया। इसका जो डिफरेंस है, जो ये बड़ा है, वो 135% बढ़ा है। CNG जिसमें बड़ी इन्वेस्टमेंट हुई और बड़ा लोगों को कहा गया कि जी CNG की तरफ आएँ, CNG की तरफ आएँ, हैवी इन्वेस्टमेंट की गई, या CNG की लोड शेडिंग 2008 में 37 रुपीज़ पर KG थी और आज 2012 में 80.97 रुपीज़ पर KG है। टोटल डिफरेंस 101%। उसके बाद हम पेट्रोल की बात अगर कर लें तो 2008 में 62.81 था, 2012 में 103.38 है, यानी 103.38, टोटल डिफरेंस 56% से तजावुज़ से हट चुका है। फिर हम कमोडिटीज़ की बात कर लें, डेली यूज़ में हमारी चीज़ें आती हैं, हम सिंपल सी बात करें जो हमें इस्तेमाल करनी होती है, जो हर आदमी को इस्तेमाल करनी होती है, हर इंसान को, आटा। आटे पे अगर हम आएँ, 2008 में 16 रुपये पर किलो था, जो 2012 में 35 रुपये पर KG है, जिसका इजाफा 107% हो चुका है। बकरे का गोश्त शाज़ो नादिर ही अब खाया जाता है, कोई एक पर्टिकुलर क्लास है जो शायद उसको इस्तेमाल कर सकती है, अफोर्ड कर सकती है, लेकिन बहरहाल 2008 में 300 रुपये पर KG था, 2012 में 550 रुपये पर KG हो चुका है। इसका जो डिफरेंस है, जो बढ़ा, जो इजाफा हुआ है, वो 83% है। गाय का गोश्त 2008 में 200 रुपये पर KG था, 2012 में 380 रुपये पर KG है, यानी 90% इजाफा। मूंग की दाल, हम दालों की बात करते हैं, पुराने ज़माने में कहा जाता था कि गरीब है दाल खा लेगा, आज गरीब कौन सी दाल खाएगा? 2008 में 50 रुपये पर KG थी मूंग की दाल, 2012 में 135 रुपये पर KG है, 170 रुपये का इसकी कीमत में इजाफा हो चुका है। दाल माज 2008 में 62 रुपये पर KG थी, यानी 62 रुपीज़ पर KG, 2012 में 135 रुपये पर KG हो चुका है, डिफरेंस 117%। मुख्तसर सा एक चार्ट भी आपको दिखाती चलूँ ताकि हम फिर अपनी जो गुफ्तगू करें कि कितना, जब ये जो आदाद व शुमार है इसने हमारी आवाम को किस हद तक मुतासर किया है। ये गैलप सर्वे रिपोर्ट है हमारे पास, गैलप पाकिस्तान, जिसमें ये सर्वे किया गया, और इस सर्वे में ये बताया गया, एक चार्ट हम आपके सामने रखेंगे कि किस हद तक मुतासर हुई हैं ये जो कीमतें बढ़ी हैं, इससे एक आम आदमी किस हद तक मुतासर हुआ है, और कितने लोग इससे मुतासर हुए हैं, कितने लोग मुतासर नहीं हुए हैं। इस चार्ट के मुताबिक इस हालिया दौर में जो सबसे ज़्यादा इस महंगाई से मुतासर है, वो 65% आवाम है, यानी 65% आवाम इस हालिया महंगाई से सबसे ज़्यादा मुतासर हुई है। फिर जो कंपेरेटिवली कम मुतासर हुए हैं, वो 26% इसमें मुतासर हुए हैं, 26% मुतासर हुए हैं, इंतहाई मुतासर 65% हैं, जो थोड़े कम मुतासर हैं उनकी तादाद 5% है। सिर्फ 3% ऐसे लोग हैं जो कि इससे मुतासर नहीं हुए हैं, 1% का फिगर उन्होंने दिया है कि ये मालूम नहीं है। हमें लाइव कॉल ज़रूर कीजिएगा, प्रोग्राम के आखिर से में हम आपके एक्सपीरियंसेस भी शेयर करेंगे, आप भी बताइएगा कि आप कितने मुतासर हुए हैं। जी अतीक मीर साहब, क्या कॉमेंट करेंगे इस कारकर्दगी पर हुकूमत की? देखिए, सिलसिला या तो एक जगह रुक जाए तो भी बंदा ये सोचता है कि जो गुज़श्ता अरसे के असरात हैं उनसे कैसे नबरूद आजमा हुआ जाए। मैं आपको बताऊं कि जो हुकूमती आदाद व शुमार हैं, जो मैशियत की शरह नमू जो पेश की गई, GDP जो रेट है, वो तकरीबन 3.5% है, यानी आपकी आमदनी जो बढ़ रही है, जो कौमी आमदनी का तस्वुर 3.5% के करीब है, और जो हुकूमत ने महंगाई की जो शरह दी है वो 12% है। तो मुझे ये बताइए 8.5% जो ये खसारा है। मिसाल के तौर पे मैं हर माह अगर मेरी आमदनी में 3,500 रुपये इजाफा होता है तो 8,500 रुपये मुझ पर महंगाई का बोझ इजाफी पड़ रहा है, तो उसमें मैं अपना बोझ किस तरह उतारूँगा? वो 8.5% जो बोझ मुझ पर पड़ रहा है मैं उसको कैसे उतारूं? मैं अब देखें,
ये मैं उस उनकी बात कर रहा हूँ जो कारोबार कर रहे हैं, उसके बाद मैं आऊँगा मुलाजिम पेशा तबके की तरफ। कारोबार का बोझ उतारने के लिए सबसे पहले अनएम्प्लॉयमेंट है। अगर 20 मुलाजमीन हैं तो वो 8-10 मुलाजमीन को कम करेगा। ये पिछले 4 से 5 साल से ये सिलसिला बड़ी शद्दोमद से जारी है। सही है। उसके बाद आप आ जाएं अनस्किल्ड वर्कर्स जिनकी तनख्वाहें 8,000-10,000 से ऊपर नहीं होती। अब मुझे बताइए कि 10,000 रुपए में अगर वो कोई बच्चा नहीं भी है, मियाँ बीवी का खर्चा आप निकाल लें, योमिया 333 रुपए योमिया में बजट को बना के बताए कि उनका खाना पीना, नाश्ता, घर का किराया, इलेक्ट्रिसिटी बिल्स 350 रुपए में। ये अनस्किल्ड की बात कर रहा हूँ। अब क्या है इसमें, अनस्किल्ड बड़ी तेजी के साथ या तो वो मांगतांग की तरफ जा रहे हैं, ठीक है, या जुड़ाएं। ठीक है, जरा इब्राहिम मुगल साहब मुझे ये बताएगा कि आपके ऑब्जर्वेशन क्या है, क्या ये हुकूमत इस स्ट्रेटजी पे चल रही है कि गुर्बत को खत्म नहीं करो, गरीब को खत्म कर दो। जी नादिया बेटा, आप अपने शहर की बात करें, मेरा ख्याल है कल लोग आपसे पूछेंगे। मैं आपको आपके शहर की मिसाल देता हूं। जब ये हुकूमत आई तो उस वक्त कराची में दूध 35 रुपए लीटर बिकता था, आप स्टडी कर लें। 3 दिन पहले हुकूमत ने उसको 70 रुपए लीटर कर दिया है। कराची में 2 अरब लीटर सालाना दूध बिकता है, 35 अरब, 2 अरब को 35 रुपए से जरब दे तो कराची वालों को इन 4 सालों ने 70 अरब रुपया महंगाई का बोझ दिया। कराची वाले इसके नीचे दब गए। दूसरी बात, अंडे की कीमत जब 41 रुपए से 108 रुपए पर गई तो कराची वालों पर 27 अरब रुपए का बोझ पड़ा। 27 अरब अंडे का बोझ, 40 अरब या 70 अरब ये दूध का बोझ, 100 अरब रुपया अंडे और दूध से अगर बोझ पड़ जाए तो आवाम इसके मतलब क्या सोचे। और ये क्यों हो रहा है, सवाल आएगा कि क्यों हो रहा है, इसका हल क्या है, मैं बताता हूं क्यों हो रहा है। अच्छा एक सेकंड इब्राहिम मुगल साहब, इब्राहिम मुगल साहब एक सेकंड, मैं इसके हल की तरफ बाद में आऊंगी कि इसका हल है कि हमारे आपके पास, आप बेसिकली एक डेफिनेटली इसको रिप्रेजेंट करते हैं। सुन ले के हुआ क्यों? एक सेकंड इब्राहिम मुगल साहब, एक सेकंड, क्योंकि जब आपने कराची के आवाम की बात की है कि कराची के आवाम पे अब इतना बोझ डाला गया है, कीमतों में दूध की इतना इजाफा हुआ, मुख्तलिफ कमोडिटीज की, आज हमने हमारे रिपोर्टर है मजहर, उन्होंने कराची के मुख्तलिफ इलाकों का सर्वे भी किया है और कुछ सर्वे भी किया है, कीमतें भी मालूम की है और आवाम के मसाइल भी मालूम किए हैं। ये भी मालूम करने की कोशिश की है कि महंगाई किस हद तक असरअंदाज हुई है और वो किस तरह इससे जिंदगी अपनी गुजार रहे हैं इस महंगाई के साथ। ये देखते हैं एक मुख्तसर सा सर्वे हमारे रिपोर्टर मजहर का। महंगाई ने गरीब आदमी के लिए जो आटा और दाल है उसका हसूल भी मुश्किल कर दिया है। हम मौजूद हैं कि स्टोर पे और यहाँ मालूम करते हैं सार्फीन से, वो आम लोग जो यहाँ पे ख़रीदारी कर रहे हैं उनसे पूछते हैं कि क्या हालात हैं, महंगाई ने उनके घर के बजट को कैसे मुतासिर किया है। अस्सलाम वालेकुम भाई, आप यहाँ घर के सामान के लिए आए? घर का सौदा सर्फ लेने आया हूँ मैं यहाँ पर। ये बताएं, महंगाई इतनी हो गई है तो घर का जो बजट है वो कंट्रोल में है अभी? सर जो भी तनख्वाह आती है वो तो जो है ना सिर्फ जो है ना बजट में ही पूरी हो जाती है, उसके बाद जो है ना केसी वालों ने जो है ना हमारी कमर। किस तरह है ये तो दाल किस तरह मिल रही है? सर 170 रुपये किलो तो माश की दाल है, 31 रुपये किलो आटा है, 105 रुपये किलो चना है, बकाया 164 रुपये किलो जो है ना घी है, बकाया बंदा जो है ना ये खाने पीने की अशिया ही पूरी करेगा या गैस बिजली का बिल पूरा करेगा। तो आपका जो घर का बजट है वो उसमें सब कुछ पूरा हो जाता है ये चीज़ें? सर बहुत मुश्किल से पूरा होता है, बस अल्लाह के हुक्म से पूरा हो रहा है, नहीं तो गरीब आदमी का तो खाना पीना मुश्किल हो गया है। नदी आपने देखा जहाँ पर जो है घी 164 रुपये किलो, माश की दाल 120 रुपये किलो, चना 105 रुपये किलो, आटा 31 रुपये किलो हो, वहाँ पे जो गरीबों का बजट है वो कैसे बन सकता है? गरीबों का पूरा बजट जो है इस आटे, घी, दाल और चीनी में ही अपसर्फ हो रहा है। अब बात हो जाए कुछ फलों की, महंगाई ने फलों को भी आम आवाम जो है उसकी दस्तरस से बाहर कर दिया है। सेब हो, केला हो या किन्नू हो, अब आवाम जो है इनको ख़रीदने की जो है जो उनकी दस्तरस है वो नहीं है। मालूम करते हैं लोगों से कि जो फल है वो क्या आवाम ख़रीद सकते हैं या नहीं। अस्सलाम वालेकुम, आप फल की दुकान पर आए हैं इतनी महंगाई के दौर में? जी हाँ, एक फल इतने महंगे हैं कि आम आदमी की इस्तेमाल से बाहर है। किस तरह ये सेब कैसे मिल रहा है? सेब 200 रुपये किलो दे रहे हैं, किन्नू 200 रुपये दर्जन है, चीकू 80 रुपये किलो है, और यह है कि
जो केला है वो 80 रुपये दर्जन है, आम आदमी की गुंजाइश से बाहर है। ये बताएं कि ये जो फल वगैरह है, डॉक्टर कहते नहीं बड़ा अच्छा होता है सेहत के लिए, तो ये आवाम जो है उनकी जेब उसकी देती है इजाज़त कि सिर्फ ये फल खरीद सके? अब ये सेहत के लिए अच्छा है, जेब के लिए अच्छा नहीं है। जेब में जब जेब इजाज़त देगी तब ले, एक आदमी बीमार है उसकी मजबूरी है, वो ये है कि उसको डॉक्टर ने मना किया है कि आप यह कोई चीज़ आपने फ्रूट लेना, फ्रूट लेने आया तो ये लाजमी इंसान की मजबूरी है, अब मजबूरी किसी तरीके से लेनी है उसने। अच्छा, लोग कहते नहीं कि एक सेब रोज़ खाओ तो जो डॉक्टर है आप उससे बच सकते हैं, तो आप समझते हैं कि एक सेब अभी एक आदमी खा सकता है रोज़? एक सेब के आधा सेब भी नहीं खा सकता, उसकी गुंजाइश से बाहर है। जब एक आदमी 100 रुपये रोज़ की मजदूरी करता है, 200 रुपये का सेब कैसे खरीद सकता है? एक बड़ी मिसाल मशहूर है कि एक सेब खाएं रोज़ाना और डॉक्टर से बचें, लेकिन मेरे ख्याल में अब ये अगर हम सेब खरीदते हैं 200 रुपये किलो तो भी शायद हमको डॉक्टर के पास जो है वो जाना पड़े, क्योंकि हो सकता है कि हमें हार्ट अटैक हो जाए। तो आप देखें ये फल जो है यहाँ पे 200 रुपये किलो सेब है, किन्नू यहाँ पे जो है वो 150 से 200 रुपये दर्जन है, केला यहाँ पे 80 रुपये किलो है, खरबूजा जो है वो 50 से 60 रुपये किलो है, चीकू भी 60 रुपये किलो है। तो महंगाई ने जो है ना सिर्फ ये कि आवाम की जो आटा दाल चीनी महंगा कर दिया है, बल्कि जो फल है जो कि आम लोग मौसमी फल खाते थे, बीमारों को कहा जाता था कि वो सेब खाएँ, लेकिन महंगाई ने जो है आम आदमी को बुरी तरह उसकी कमर तोड़ दी है आम आदमी की, और महंगाई ने आवाम को मजबूर कर दिया है कि वो फल और जो आटा दाल चीनी है वो बहुत ही महदूद तादाद में इस्तेमाल करने पर मजबूर हो जाएं। नाज़रीन ये हैं हालात, यही है महंगाई, और ये हैं वो लोग जो बेचारे अवाम, एक आम अवाम किस हद तक परेशान हैं। इब्राहिम मुगल साहब ने कराची के अवाम का जिक्र किया था, हमने कराची के अवाम की भी आप तक आप बात पहुंचाई, और उसके साथ साथ जितनी महंगाई है यहाँ पर वो भी आप तक पहुंचाया। साथ ही हाल ज़रा जान लेते हैं लाहौर का भी, क्योंकि हमारे नुमाइंदे हैं हाफिज़ रिजवान, वो लाहौर में इस वक्त हमारे साथ लाइव मौजूद हैं, कुछ लोग भी उनके साथ हैं। क्या शिकवा वो महंगाई का करते हैं, उनसे बात करते हैं। हाफिज़ रिजवान मुझे बताएगा कि हम एक ऑफकोर्स एक मुल्क की हम बात कर रहे हैं, कराची में सूरत हाल ये है, एक गरीब आदमी 200 रुपये किलो अगर सेब मिलता है तो कोई तस्वर भी नहीं करेगा, उसकी फ़र्स्ट प्रायोरिटी ये होगी कि दो वक्त की रोटी मिल जाए, सेब तो बहुत दूर की बात है। लाहौर में क्या देख रहे हैं आप? जी नादिया, लाहौर में भी बिल्कुल ऐसे ही हालात हैं। जो एहतजाज हो रहे हैं वो उसकी जो बुनियादी वजह है वो महंगाई ही आती है। कहीं सरकारी अदारों के मुलाज़मीन एहतजाज कर रहे हैं, कहीं असातज़ा, कहीं तुलबा, कहीं डॉक्टर्स, तो कहीं मरीज़, तो कहीं आवाम, हर जगह के ऊपर एहतजाज नज़र आ रहे हैं, जिसकी बुनियादी वजह अगर निकाली जाए तो वो बेसिकली महंगाई ही है। यहाँ पर हमारे साथ कुछ मकातब फ़िक्र से तल्लुक़ रखने वाले लोग हमारे साथ मौजूद हैं, हम उन सब से ऐसा ऐसा बात करते हैं कि इस हवाले से उनका क्या कहना है। जी अस्सलाम वालेकुम। सर आप बताइएगा, महंगाई के हवाले से आप क्या देख रहे हैं, कितनी महंगाई बढ़ चुकी है? भाई महंगाई तो आपको पता है कि कितनी बढ़ गई है, ये हर बंदे की पहुंच से दूर हो रही है, हर चीज़ बंदे की पहुंच से दूर हो रही है। और अब तो जो है ये हुक्मरान बैठे हुए हैं, पहले तो करोड़ों में करप्शन करते थे, अब तो वो अरबों में करनी शुरू कर दी है। ये देखें ना, उनको भी पता चल रहा है कि महंगाई बढ़ रही है, और फिर वो देखें, और अब गरीब आदमी को पूछे जिसकी 10,000-15,000 तनख्वाह है वो किस तरह पूरा करेगा, वो तो बहुत ही मर गया हुआ है। और वो जो है ना बदुआएँ दे रहा हुक्मरानों को कि भाई हुक्मरान जो है ना ये ऐसे आए हैं, वो मुशर्रफ ने कहा था ना कि मेरे पास अल्लाह का खुदा हाफिज़ पाकिस्तान का, तो वो सही कह के गया कि वाकई अल्लाह का खुदा हाफिज़ है पाकिस्तान का, अल्लाह हाफिज़ है बस। जी आप क्या कहना चाहेंगे महंगाई के हवाले से? सर महंगाई तो बहुत ज़्यादा है ना, महंगाई में तो हर वक्त पीछे, अब जैसे कि अभी गरीब बंदा पर एक रोटी खाता है सिर्फ, और रोटी का भी तो अखबार में आ गया हुआ है कि भी 8 रुपये का नान, 6 रुपये की रोटी, अब बंदा क्या रोटी भी नहीं खा सकता तो बंदा और क्या कर सकता है ना। अब इसके बाद महंगाई तो बहुत ज़्यादा है, तेल है दिन पे दिन बढ़ता जा रहा है, महंगाई बढ़ती जा रही तेल की वजह से, वो खर्चे सारे किस पे बढ़ने, गरीब पे बढ़ने हैं ना। जी आप सुन रहे हैं आवाम की बातें, कि आवाम का कहना है कि हुक्मरानों के बाइस, महंगाई के बाइस यहाँ पर दो वक्त की रोटी खाना भी नहायत मुश्किल हो चुका है। बहुत शुक्रिया हाफिज़, बहुत शुक्रिया हाफिज़ रिजवान आपका, क्योंकि हमें ये हकीकत दिखाने का, और हमने तो ये हकीकत मालूम है, अगर हमारे हुक्मरान ये हकीकत देखें तो फिर शायद वो सोचें कि इस आवाम के वोटों से आएँ, इस आवाम के लिए कुछ करना है। मुख्तसर साहब ब्रेक लूँगी, लेकिन जो बड़ी खूबसूरत मिसाल दी है एक इसी आवाम में से एक शख्स ने, जिसने कहा है कि महंगाई होने का जो सबसे बड़ा सबूत है वो ये है कि अब जो करप्शन हो रही है वो करोड़ों में नहीं बल्कि अरबों में हो रही है। मुख्तसर साहब ब्रेक लेते हैं, डिबेट को आगे बढ़ाएंगे, लाइव कॉल्स भी आपके लेंगे, अतीक मीर साहब से बात करेंगे, और इब्राहिम मुगल साहब भी हमारे साथ लाहौर से मौजूद है। मुख्तसर साहब ब्रेक, वापस आते हैं। We'll be right back।
नाज़रीन वेलकम बैक टू द शो है कुछ जवाब। और आज हम बात कर रहे हैं महंगाई पर, और हमने जो अब तक आप तक पहुंचाया है, चाहे वो कराची के शहरी हों या वो लाहौर के शहरी हों, ये आज तक की महंगाई है। ये आज होने वाली महंगाई जिस हद तक एक आवाम को मुतासर कर रही है, वो सिलसिला आज ख़त्म नहीं हो जाएगा, डेफिनेटली ये सिलसिला जारी रहेगा। हाल ही हमने देखा है कि पेट्रोलियम प्राइसिस में एक दफ़ा फिर शदीदा इजाफा किया गया, और जब बहुत ज़्यादा कुछ शोर मचा तो फिर 2 रुपये उसमें कमी कर दी गई। अब जो हालिया इजाफा पेट्रोलियम प्राइसेस का हुआ है, वो किस तरह से इफेक्ट होगा उसका पब्लिक पे और उसका महंगाई पे, इस पे भी ज़रा मैं बात कर लेती हूँ। अतीफ़ मियाँ साहब, मुझे ये बताएगा कि ना ख़त्म होने वाला सिलसिला है जिस तरह से हम ब्रेक में बात कर रहे थे, तो अब जो हालिया इजाफा है ये किस तरह से इफेक्ट होगा ट्रांसपोर्ट के किरायों पर भी और उसके साथ साथ आम अशिया की कीमतों पर? देखिए, जो हुकूमती इकदाम हैं इस सिलसिले में, वो बिल्कुल आवाम के एंटी हैं। बजाय इसके कि इस भड़कते हुए महंगाई के शोलों को पानी फेंक के बुझाया जाए, हुकूमत इस पर तेल छिड़क रही है। मिसाल के तौर पे अभी जितने भी आपने आदाद व शुमार पेश किए, ये तो वो हैं जो गुज़िश्ता हुकूमती इकदाम के नतीजे में सामने आए हैं। ये जो हालिया पेट्रोलियम की कीमतों में इजाफा किया गया और जिस बेदर्दी के साथ किया गया, मुल्क की तारीख में दूसरा ये बड़ा इजाफा था जिसमें CNG की कीमतें बढ़ाई गई और कितनी बेरहमी के साथ वो शरह मुकर्रर की गई। उसमें कितने लोग बेरोज़गार होंगे वो तो एक अलग कहानी है, लेकिन 8 से 10% ये जो तिजारत पर इसका बोझ पड़ेगा, और उसके बाद यकीनन 15 से 20% ये इस महीने के इख्तिताम तक आप देखेंगे कि आम आदमी पर 15 से 20% मजीद बोझ पड़ेगा। तो मैं आने वाले उस सुनामी को देख रहा हूँ कि लोग क्या या तो खुद मर जाएंगे या ऐवानों में घुस जाएंगे, क्या करेंगे लोग, इसलिए कि हुकूमत ने दोनों तरफ बंद बांध दिए हैं। कारोबार के ग्रो के लिए हुकूमत के पास कोई प्लानिंग नहीं है। मुझे हैरत ये होती है कि ये वही हुकूमत है, उसी पार्टी की हुकूमत है जो अपने आप को अवामी पार्टी कहती है, जिसके जो कायद थे ज़ुल्फ़िकार भुट्टो साहब, वो एक अवामी लीडर कहा जाता था, कायद अवाम के नाम से वो मंसूब है। मुझे मेरी ये समझ से भी समटाइम बाहर है कि ये जिस तरह से आपने कहा कि ये अवाम के खिलाफ फैसले हो रहे, क्या है इसके पीछे? इसके पीछे उस विल की कमी है कि जो आम तौर पे जमहूरी और अवामी हुकूमत लेकर आती है। मैं समझता हूँ कि इस हुकूमत के जितने भी इकदामात हुए अब तक 4 साल में, वो जमहूरियत की मुकम्मल तौर पे नफ़ी है। यानी लोगों, बल्कि नफ़रत तो अमरीत से होनी चाहिए थी। हम वो सरसब्ज वो बहार देखते जमहूरियत की कि हमें नफरत हो जाती, हमने जमहूरियत से नफरत हो गई। एग्जैक्टली, अभी जिस तरह से आपने सुना नासरीन, एक जो जब आवाम से राय ली जा रही थी, तो जिस तरह से उस आदमी ने कहा, उस शहरी ने कहा लाहौर के, कि जब मुशर्रफ का दौरे हुकूमत ख़त्म हुआ था, साबिक सदर मुशर्रफ साहब उस वक्त वो कह के ये बात गए थे कि इस मुल्क का खुदा ही हाफिज, और आज 4 साल बाद जबकि हम उनको एक डिक्टेटर कहते हैं, हमने उनको किस तरह से जमहूरियत आई उसको हमने वेलकम किया, तमाम मीडिया ने वेलकम किया, तमाम आवाम ने वेलकम किया, लेकिन इन हुक्मरानों ने जमहूरियत की वो शक्ल दिखाई कि आज एक आम शहरी ये कहने पर मजबूर हुआ है कि जो मुशर्रफ साहब उस वक्त कह के गए थे कि इस मुल्क का खुदा ही हाफिज, वो सच कह के गए। कुछ कहने दें, देखिए वो इसलिए बात कह के गए थे कि उन्होंने इस मुल्क से मजीद इंतकाम लिया, बुरे तो वो भी थे लेकिन उन्होंने इंतकाम के तौर पे, उन्होंने कहा अब मैं जिसको देकर जाऊंगा वो हुकूमत नहीं होगी, वो डाकू होंगे। अच्छा, ज़रा इब्राहिम मुगल साहब, आपकी तरफ आती हूँ, मुझे ये बताएगा, क्योंकि अब हम ये बात कर रहे हैं कि ये तो जब तक जो हमने बात की कि ये आदत शुमार है रीसेंट है, ये तो पिछली जो महंगाई है उसके मुतासरीन हैं जो आज हम जिनकी बात कर रहे हैं, मगर अब जो आने वाले वक्त में जो हाल होगा, क्या वो इससे मज़ीद बुरा होगा? नादिया, कौम देख रही है और कौम के सामने हकायक चले जाने चाहिए। पाकिस्तान में माजरत के साथ ये जो लीडर हैं, ये लीडर नहीं है, ये डीलर हैं, और मैं बताता हूं ये सौदागर कैसे हैं। आपने डीजल की बात की, इस वक्त पेट्रोल पर हुकूमत 30 रुपए लीटर का मुनाफा कमा रही है, डीजल पर 24 रुपए, HOBC पर 35 रुपए, 19 अरब लीटर की पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की सेल्स हैं। औसतन अगर 25 रुपए लगाए जाए तो ये सौदागर तेल पर 400 अरब रुपए का मुनाफा कमा रहे हैं, और वो मुनाफा अपने तैयश के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। गोया हुक्मरान हाकम नहीं रहे, सौदागर बन गए। आपने फिर ये बात की कि ये मुसीबत क्यों आई। भाई आप हमसाया ममालक की बात कर लें,
मुझे 105 रुपए डीजल बेचने वालों, मैं 10 अरब लीटर सालाना डीजल इस्तेमाल करता हूं पाकिस्तान, भारत में यही डीजल 41 रुपए लीटर बिक रहा है। दूसरी आपने बात की यह मुसीबत क्यों आई हुई है, भाई आपका बजट हो नादिया बेटा 2750 अरब रुपए का, उसमें से 2300 अरब रुपया तैयश पर, अयाशी पर, नॉन डेवलपमेंट पर, और बदकिस्मती की बात है ये जो साल जा रहा है इसमें 203 अरब रुपए एडमिनिस्ट्रेशन के लिए रखे गए कि वो लॉ एंड ऑर्डर को सिचुएशन को बेहतर करेगी। जितनी बेहतर है आज हमें पता है, जब आपने एक प्रेजेंटेशन दिखाई तो आपने कहा कि 3% वो लोग हैं जो मुतासर नहीं हुए हैं। हाँ बेटा वो नहीं हुए, आपने कहा वो कौन है मैं बताता हूँ, मतलब 3% में डीएमजी ग्रुप है पाकिस्तान का, जो डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट ग्रुप नहीं, जो अब दौलतमंद ग्रुप बन गया है, और इसके अलावा वो सियासी लोग हैं, वो सियासी तमाशबीन हैं कि जो अय्याशी करके इस मुल्क से भाग जाएंगे। मुसीबत हम पे क्यों पड़ी, सबसे पहले हमारी प्रोडक्शन गिरी। आप 39 मुल्कों का यह खिता है देख लें, इस मरतबा जीडीपी की ग्रोथ हमारी 3% से भी जो कम हो रही है, सबसे कम खित्ते में सबसे कम हमारी है, यहां तक कि अफगानिस्तान टूटा टूटा अफगानिस्तान उसकी इस मरतबा जीडीपी की ग्रोथ 4.2% है। बात सुन ले, अब हो क्या रहा है, इन 39 मुल्कों में इन्फ्लेशन सबसे ज्यादा पाकिस्तान में है। एशियन डेवलपमेंट बैंक तो 12% की बात करता है, ये 15-18% से भी ऊपर चली गई है। और एक तमाशा बताऊं, मैंने वो कहते हैं देग में से एक दाना लो देखो गला के नहीं गला, कराची में शायद ऐसा होता कि ना होता हो, इस्लामाबाद में एक सरकारी महकमा है नादिया बेटा, 18,000 उस सरकारी महकमे के पास गाड़ियां हैं, कल जाके दिखा देंगे, उनमें से 14,000 गाड़ियां सरकारी अफसरान के घर प्राइवेट ड्यूटियां कर रही हैं। ये कौन सा सरकारी महकमा है, बेहतरी कैसे आएगी, कौन सा सरकारी महकमा है जी, मैं अगर कोई मुझसे रابطہ करेगा मैं जाके दिखा दूंगा, मैं मीडिया में भी दिखा दूंगा। तो आप बताइए ना, नहीं तो आप कभी बताएं कि कौन सा सरकारी महकमा है, गवर्नमेंट रابطہ करे जो इसे इंप्रूव करेगी हम जाके दिखा देंगे। अब मैं कहता हूं कि कौन कह रही है कि क्या करें, ठीक है हुकूमत, ये ठीक है, एक सेकंड इब्राहिम मुगल साहब, बात सुन ले हुकूमत, हां एक सेकंड मुझे तजवीज देने दे कि हुकूमत क्या करे, 450 अरब रुपए का पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पे मुनाफा, जालमो खुदारा इसको बंद कर दो, ठीक है मैं हल की तरफ आऊंगी। 1952 अरब रुपए का जो टैक्स इकट्ठा कर रही है हुकूमत, उस 1952 अरब में से सिर्फ 300 अरब रुपया अलहदा कर दिया जाए, इतनी बड़ी रियासत के 1950 अरब रुपया टैक्स दे रहा है यहाँ का टैक्स पेयर, उसमें से 300 अरब रुपया अलहदा कर दिया जाए, 450 पेट्रोलियम का मुनाफा कौम के लिए माफ कर दो, 300 अरब जो 1950 टैक्स इकट्ठा करना है उसमें से एलोकेट कर लो, ये 750 अरब रुपया बन जाएगा। आटा 12 रुपए किलो, चावल 30 रुपए किलो, घी 90 रुपए किलो, बिजली 7 रुपए यूनिट, ये तमाम चीजें निसब से भी सस्ती आ सकती हैं बशर्ते के कोई करना चाहे। सुपर कलेक्शन जो आपने हमें तमाम चीज़ों की कैलकुलेशन बताई है सत इब्राहिम मुगल साहब, काश के ये वो हल हैं, अगर आप ये समझते हैं और हुकूमत इनको फॉलो करे तो हम इस महंगाई की जंग से जीत सकते हैं। अब हुकूमत के बाद हम बात करते हैं थोड़ी सी आवाम की, क्योंकि जब अतीक मीर साहब आपसे बात करी थी तो आपने कहा कि आवाम क्या करे, अब आवाम आने वाले वक्तों में आप एक सुनामी देख रहे हैं और ये आवाम जो है वो ऐवानों में घुस जाएगी, क्या करेगी आवाम और अब तक क्यों नहीं किया कुछ आवाम ने? आवाम की भी सख्त एहतजाज छीन ली है, और मैं देखता हूँ कि जैसे कराची की मैं बात करूँ तो रोज़ाना ताजिर भी और मजदूर भी इस अंदेशे इस खदशे के तहत आते हैं मार्केटों में कि आज बाज़ार खुलेगा या नहीं, तो उन्हें जिस तरह के गैर ऐलानियाँ दो से तीन छुट्टियाँ तो हो जाती हैं कराची के बेशतर इलाकों में, तो लोग फिर जुट जाते हैं कि शायद आज के दिन आज का दिन हमें मयसर आ जाए और हम कुछ दो पैसे कमा के चले जाएं। लेकिन जब ये उम्मीद भी ना रहेगी तो वो जिसे हम फ्रांस इनकलाब कहते हैं कि जब लोग पेट पर पत्थर बांधना शुरू हो जाएंगे। देखिए नादिया, ये बड़ी एक वो जो एक 60% खत गुरबत से नीचे की बात की जाती है, मैंने वो खतरे गुरबत में देख रहा हूँ अपनी तरफ
और उस 60% से तजावज़ करती हुई मुझे नज़र आ रही है कि जिसमें मैं देखता हूँ कि वो लोग सुनने में तो अक्सर लोग सुनते हैं कि ख़त्ते गुरबत से नीचे की ज़िंदगी किसको कहते हैं, तालीम उनको नहीं पता क्या होती है, उन्हें नहीं पता कि बीमार हो जाएं तो इलाज मुआवजा भी कोई चीज़ है, उन्हें नहीं पता कि घर की एक पुख्ता छत भी होती है, उन्हें नहीं पता कि साफ पानी क्या चीज़ है, उन्हें नहीं पता कि दूसरे वक्त की रोटी भी लोग खाते हैं। ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान में 11 करोड़ से ज़्यादा हैं, यही लोग उठेंगे और जब ये उठेंगे तो मेरा ख्याल है कि इसको कोई ताकत रोक नहीं सके। और ये वो इंकलाब होगा जो किसी सियासी जमात का इंकलाब नहीं होगा बल्कि आवाम का इंकलाब। मैं दूसरी शक्ल बताऊं, ये इंकलाब ऐसा नहीं कि इंकलाब ये खामोश है। अमेरिका ने अमेरिका ने पाकिस्तान को 1 अरब डॉलर दिया। अमेरिका ने ग्रासमैन साहब आके इस्लामाबाद बैठ गए, कहने लगे मेरा टैक्स पेयर पूछता है कि पाकिस्तान को 1 अरब डॉलर दिया है उसका इस्तेमाल कहां हुआ है। मेरे अपने पाकिस्तानियों से अपील होगी कि खुदारा ये तैयश करने वालों को रोकने के लिए टैक्स देने वालों मैंडेटरी कर दो, हफीज शेख से ये काम नहीं हो सकेगा। अच्छा ठीक है, एक सेकंड जरा तीन साहब की बात मुलाजम है और उसका वीएन नहीं है। ठीक है, टैक्स देने वालों पूछो कि हमारा टैक्स कहाँ इस्तेमाल होगा। एग्जैक्टली, और बिल देने वालों पूछो कि ये हम बिल क्यों अदा कर रहे हैं। ठीक है, एक सेकंड जी, आप अपनी बात कंप्लीट करें। इब्राहिम साहब के अंदर भी एक आग भरी है और मैं समझता हूँ ये तर्जुमानी कर रहे हैं लोगों की, ये तर्जुमानी मिलता है। आप लोग कहते हैं ना कि इनकलाब नहीं आ सकता कि लोग बाहर नहीं। देखिए, इस वक्त जुर्म की बढ़ती हुई शराब है। मैंने जिस साहब से कहा ना कि जब हम लोगों को एम्प्लॉयमेंट, अपने एम्प्लॉयमेंट्स को जब नौकरियों से फारिग करते हैं अपने कारोबार का बोझ हल्का करने के लिए, वो कहाँ जाते हैं? उनमें बेशतर लोग, हर कोई भिखारी नहीं बनता, हथियार क्रिमिनल बनता है। मैं अब आपको क्रिमिनल्स की बात करूँ, आप 100 क्रिमिनल से पूछें कि तुम इस दुनिया में इस जुर्म की दुनिया में क्यों आए, ठीक, तो आप ये पूछ देखें, आपको 60 से ज्यादा लोग ये कहेंगे कि जब नौकरी नहीं मिलेगी। हम कोई कॉल्स लेंगे, हमें हमारी कोशिश थी कि हम कॉल्स लें लेकिन गुफ्तगू स्नेह पे पहुंच गई थी, हम नहीं ले सके। कराची से इमरान साहब है लाइन पे। जी सलाम अलैकुम इमरान साहब, कुछ कहना चाहेंगे? सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम जी। मैम मेरा एक सवाल है हुकूमत से है कि आखिर कोई लिमिट होगी इनकी कहीं पे महंगाई स्टॉप करने की? ये तो आराम से बैठे हुए हैं सेनेट में, पार्लियामेंट्स में, इनको तो कोई फिक्र नहीं है कि आवाम। मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता हूं, मेरे लिए भी बहुत प्रॉब्लम हो गई है। मैं शिपिंग लाइन में काम करता हूं, यहां पे डाउनसाइजिंग होके कंपनी ने हमें 100 लोगों को फारिग कर दिया है। यहां पे हुकूमत बिल्डिंग्स बना रही है, रोड्स में पैसा खा रही है। मैं कहता हूँ ये जेलें बनाए, लोग यहाँ पे आवाम बाहर सड़कों पे निकल आइए। लूट मार इतनी शुरू हो गई हमारे मुल्क में, वो बेचारे कहाँ से खाएंगे, जो घर वालों बच्चों को कहाँ से खिलाएंगे जेलों। इमरान साहब ये वही मसाइल हैं जिन पे हम बात कर रहे हैं, डाउनसाइजिंग हो रही है, ऑलरेडी नौकरियां नहीं हैं उस पर, जो लोग नौकरियों पे हैं उनको भी निकाला जा रहा है। इब्राहिम मुगल साहब, हमें जो अभी अतीक मीर साहब बात कर रहे थे कि ऐसे लोग फिर क्राइम की तरफ रागिब होते हैं, हर कोई फ़कीर नहीं बनता, इज्जत नफ्स अपनी होती है, हाथ फैलाना ज़्यादा मुश्किल काम है, बजाय इसके क्योंकि क्राइम कर ले, मोबाइल छीन ले, पर्स छीन ले, कोई चोरी कर ले और अपना पेट भर ले, इससे भी आप अग्री करते हैं? नादिया, मैं बगावत पे तो बेटा किसी को उभारना नहीं चाहता, लेकिन एक बात बता दूं, तू कादर व आदल है मगर तेरे जहां में, मैं अपने अल्लाह से शिकवा कर रहा हूं, तू कादर व आदल है ऐ अल्लाह मगर तेरे जहां में है तलख बहुत बंदाए मजदूर के औकात। आज लोग मौत को गले लगा रहे हैं। मैं ये जरूर कहूंगा कि अगर जालम को जुल्म करने के लिए उसका हाथ ना पकड़ा जाए तो खुदा की कसम आप जालम को इनकर्ज कर रहे हैं अवाम को अपना हक लेने के लिए। मैं फिर ये कहूंगा, ठीक है, ये रियासत जहां 1950 अरब रुपए का टैक्स इकट्ठा होता हो वहां कोई भूखा अच्छा, थैंक यू वेरी मच कि आप इब्राहिम मुगल जैसे लोगों को लाते हैं जो कि गवर्नमेंट को उनका चेहरा दिखाते हैं। आप बार बार ऐसे लोगों को लाएं और जमहूरियत के जो औलाद बनने की कोशिश करते हैं उनको लाने की जरूरत नहीं है। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर सेब साहब। नाज़रीन ने यही इन्होंने बात की कि हुकूमत को उनका चेहरा दिखाएं और हुकूमत को आईना दिखाएं, लेकिन अगर हुकूमत क्या नहीं देखती, क्या उसको नहीं पता, क्या वो किसी ऊपर से कोई ऊपर से उतरी हुई कोई मखलूक है जिसको कुछ पता ही नहीं चलता? मुख्तसर सा लास्ट कॉमेंट अगर आप इस पर करें तो।
خودکشیاں بھی کر رہے ہیں لوگ. دیکھیے بے شک اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ حکومت کم از کم جمہوریت کو تو بچا لے اور وہ اقدام کرے جو اس جمہوریت کی گرتی ہوئی ساکھ ٹھیک ختم کر سکے, بہتر کر سکے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا عتیق میر صاحب ہمیں پروگرام میں جوائن کرنے کا. ابراہیم مغل صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ ہمیں پروگرام میں جوائن کرنے کی اتنی محنت, اور آپ کی ساری کیلکولیشنز ڈیفینیٹلی عوام تک پہنچی ہے, اپریسیشن بھی عوام کی جانب سے آ رہی ہے. مہنگائی کے حوالے سے بات کر رہے تھے, لوگ کرائم میں انوالو ہو رہے ہیں, لوگ ہاتھ پھیلا رہے ہیں اور سب سے بڑھ کر اپنی جان سے ہاتھ دھو رہے ہیں, خودکشیاں کر رہے ہیں. فی الحال دیجیے پروگرام ہے کوئی جواب سے نادیہ مرزا کو اجازت. اللہ حافظ.